स्टार्ट होगा। पूरा नाटक रिकॉर्ड करना है। इंडियन आर्मी ना इतना देर से बुला रहा तो सुनाई नहीं दे रहा है, कान खराब हो गया है। तुमको पढ़ना लिखना नहीं है, जाओ खेत में काम नहीं, बात करवा रहा तो जाओ। क्या कर दिया तुम्हें, दिखाई नहीं देता? मेरे पीछे बहस करिए। मैं तुम्हें घर में देता हूँ। क्या नाम है तुम्हारा? राजू नाम। जाओ, तुम्हें कुछ खत नहीं दूंगा, नहीं दूंगा। चुप दस्तखत करो। दस्तखत करना नहीं आता। सीधा होना, सीधा होना रे, सीधा होना। नहीं, तुम कुछ पढ़ लो, मुझे पढ़ना नहीं आता। अपने बेटे को पढ़वा लो। वो नहीं पढ़ता है, खेत जाता है। क्यों नहीं उसको पढ़ाते हो? नहीं, वो खेत जाएगा। नहीं, मुझे काम है, खत पहुँचाने हैं। हे भगवान, मैं क्या करूं, मुझे तो पढ़ना ही नहीं आता। हे दास, हे श्याम बाबू, डरिए, कल शाम को आकर नहीं अभी पढ़िए। हमको सुबह में नहीं दिखता है, शाम को आकर पढ़। ये कौन सा बीमारी है कि सुबह में नहीं दिखता है? हमको डॉक्टर साहब ने अभी कहा कि अभी तुमको सुबह में नहीं दिखेगा, शाम के आकर पढ़ देंगे। हमको तो नहीं, किसने बताया कि? आपको नहीं पता है कि हम क्या करें, आप शाम के आकर पढ़ देंगे। कचरा रे कचरा। भैया क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? क्या चीज करना है? पढ़ना है। तो उधर चलो ना। बिरयानी है? नहीं, खत पढ़ना है। स्वादिष्ट है? नहीं, पढ़ना है। खाने के लिए बोलना है? नहीं, पढ़ना है। नहीं, हमको नहीं आता पढ़ना। कार है रे, लगता है मेरे गांव में नया है, इसको पढ़ना जरूर आता होगा। सर सर सर, खत पढ़ लीजिएगा। पढ़ना है? नहीं नहीं, पढ़ना है। पढ़ना है? हाँ। ठीक है। अरे तुम लोग शांत रहोगे? मैम को नहीं दिख रहा है। वो तो हम 5 दिन से नहीं नहाए, मेरे मोहल्ले में साबुन की कमी चल रही है। भैया वहाँ क्या कर रहे हैं? सिग्नल ढूंढ रहे हैं। इसका सिग्नल आता है? हाँ, ये आता है। कहाँ आता, दिखाइएगा। तुमको नहीं दिखेगा? दिखाइएगा। नहीं दिखेगा तुमको। भैया आपको पढ़ना आता है? नहीं आता है। सीधे सीधे बोलिए नहीं कि मुझे पढ़ना नहीं आता है। नहीं आता है। कहाँ कहाँ से आ जाते हैं मेरे समय पर बात करने के लिए। सबसे ज्यादा करो लो। डाकिया डाकिया, थोड़ा पत्र पढ़ दो। तुमने अब तक खत नहीं पढ़ा? नहीं, मेरे 3 दोस्त भी आए थे, उनको भी पढ़ना नहीं आया। मैं पढ़ता हूँ। मेरे प्रिय दामाद राजू, तुम्हारे सास ससुर के तरफ से यह खत है कि मेरे प्रिय दामाद राजू, तुम्हारे सास ससुर मेरे प्रिय दामाद राजू, तुम्हारे सास ससुर के तरफ से यह खत है कि तुम्हारी धर्म पत्नी मेरे प्रिय दामाद राजू, तुम्हारे सास ससुर के तरफ से यह खत है कि
तुम्हारी धर्म पत्नी ने अस्पताल में 2 जुड़वा बच्चे जन्म दिए हैं। अरे लुंगी डांस मैं बाप बन गया, मैं बाप बन गया। अब रो